फाइनली अनशेड्यूल्ड स्टॉपेज 18-200 से प्रयाग जंक्शन प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर रुकती हुई हे माँ, बाबा की हतु की कृपा और महाकाल की प्रेरणा के फलस्वरूप आखिरकार फाफामो में रुकते रुकते नहीं रुका तो काफ़ी संभावनाएं बढ़ गई थी कि प्रयाग में हो सकता है मौका मिलेगा। ये वो बकैत जो कि बिक्री कर रहा था ईयरफोन्स की, पूरे भारत को चोर बनाने वाला। प्रयाग जंक्शन का फुटओवर ब्रिज 1 नंबर प्लेटफॉर्म। बाबा के दर्शन थोड़ी देर में, बाबा के दर्शन दूर से